हेलो स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। तो पहले वाली वीडियो में हमने की थी साउंड ऑफ वोवल ए, तो आज हम करेंगे साउंड ऑफ वोवल ई। आज करना है, तो आज का टॉपिक है साउंड ऑफ वोवल ई। तो ई की साउंड होती है ए। तो अब शुरू करते हैं हम पिक्चर के साथ। ये है HEN, हैन, ह ए न हैन, ह ए न हैन। तो ये है पिक्चर। तो ये है हैन, ह ए न हैन। नेक्स्ट पेन, PEN, पेन, प ए न पेन, प ए न पेन। तो ये है किस चीज़ की पिक्चर है बच्चों? ये है पेन, प ए न पेन। नेक्स्ट रेड, RED, रेड, र ए ड, रेड, र। तो ये है बच्चों रेड, ये होता है कलर, रेड कलर। तो ये है र ए ड, रेड। नेक्स्ट मैन, MEN, मैन, म ए न मैन, म ए न मैन। तो ये है प्यारे बच्चों मैन, मैन का चित्र है ये। नेक्स्ट लेग, LEG, लेग, ल ए ग, लेग, ल ए ग, लेग। तो ये है लेग, ल ए ग, लेग। नेक्स्ट अब हम करेंगे विदाउट पिक्चर वर्ड। JET, जेट, ज ए ट, जेट, ज ए ट, जेट। ये है डैन, DEN, डैन, ड ए न डैन, ड ए न डैन। फैन, FEN, फैन, फ ए न फैन, फ ए न फैन। नेक्स्ट है पेट, PET, पेट, प ए ट, पेट, प ए ट, पेट। नेक्स्ट है कैग, KEG, कैग, क ए ग, कैग, क ए ग, कैग। आगे है मैग, MEG, मैग, म ए ग, मैग, म ए ग, मैग। नेक्स्ट है गेट, GET, गेट, ग ए ट, गेट, ग ए ट, गेट। 10, TEN, टेन, ट ए न टेन, ट ए न टेन। नेक्स्ट है SED, सेट, स ए ड, सेट, स ए ड, सेट। नेक्स्ट है
L E D led, L E D led, L A D led, L A D led। नेक्स्ट है मेड, M E D मेड, M E D मेड, M A D मेड। नेक्स्ट है रेस्ट, R E S T रेस्ट, R E S T रेस्ट, R E S T रेस्ट। नेक्स्ट है बेस्ट, B E S T बेस्ट, B E S T बेस्ट, B E S T बेस्ट। नेक्स्ट है वेस्ट, B E S T वेस्ट, V E S T वेस्ट, V E S T वेस्ट। नेक्स्ट है टेस्ट, T E S T टेस्ट, T E S T टेस्ट, T E S T टेस्ट। थैंक यू। आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे साउंड ऑफ आई। ओके, थैंक यू।